दोस्तों नमस्कार। मैं आपका दोस्त लोकेश शर्मा। दोस्तों आज फिर से आपके लिए लेकर आए हैं एक नया टॉपिक जो कि एक बहुत कॉमन बीमारी है। दोस्तों दिन भर काम करने के बाद रात को हर व्यक्ति ये चाहता है कि वो सुकून की नींद सोए, लेकिन ऐसे में ज़ोर ज़ोर से यदि कोई खर्राटे लेने लगे तो सारा मजा ही किरकिरा हो जाता है और वो व्यक्ति समझ नहीं पाता है कि वो क्या करे और क्या नहीं करे। देखिए, खर्राटे लेना आपकी साधारण सी परेशानी हो सकती है, लेकिन जब ये बीमारी बन जाती है तो बहुत गंभीर रूप धारण कर लेती है। दोस्तों थोड़ा सा जान लेते हैं खर्राटे होते क्या हैं। देखिए, सोते वक्त सांस के साथ तेज आवाज़ और वाइब्रेशन आना खर्राटे कहलाता है। कई बार ये हेल्थ संबंधित जो परेशानियां होती हैं उनके रीजन से भी ऐसा हो सकता है और इनका हमें समय पर इलाज करवाना चाहिए। यदि ऐसा नहीं है तो स्लीप एप्निया हो सकता है। दोस्तों अब हम बात करते हैं खर्राटे की समस्या में कौन कौन से लक्षण हो सकते हैं। सबसे पहली बात है तेज आवाज़ के साथ सांस लेना और छोड़ना, ये इसका मेन लक्षण है। दूसरा है थोड़ी थोड़ी देर में कुछ सेकंड के लिए सांस का रुक जाना। तीसरा बात करें तो सोते सोते सांस यदि नहीं आ रहा है या उसमें डिले हो रहा है तो हड़बड़ाकर हम लोग उठ जाते हैं और हमारी नींद टूट जाती है। दोस्तों इससे क्या होता है, दिन भर सुस्ती और आलस से हम लोग भरे रहते हैं। इस बीमारी के अंदर बहुत ज़्यादा थकान महसूस होता है। दोस्तों अब हम जान लेते हैं खर्राटे आते क्यों हैं। देखिए, गले का जो पिछला हिस्सा होता है वो हिस्सा यदि सकरा हो जाए तो जो एयर अंदर जा रहा है, मतलब जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है उसमें जो बाहर से हम लोग ऑक्सीजन ले रहे हैं और वो अंदर जा रहा है, तो वो जो जगह है जहाँ से वो जा रहा है गले के पिछले हिस्से से, वो सक्रिय हो जाती है। अब सक्रिय होने से क्या होता है कि उसके आसपास के जो टिश्यू होते हैं वो वाइब्रेट करने लग जाते हैं और इस रीजन से क्या होता है कि हमें खर्राटे आते हैं। दोस्तों अब हम बात करते हैं कि ऐसे कौन कौन से कारण हैं जिनसे खर्राटे आने की पॉसिबिलिटी होती है। देखिए, सबसे पहली बात है यदि कोई व्यक्ति बहुत ज़्यादा शराब का सेवन करता है। दूसरी बात है कई लोग क्या करते हैं, पीठ के बल सोते हैं। उससे क्या होता है कि जीभ जो होती है वो पीछे की तरफ हो जाती है और पीछे की तरफ होने से क्या होता है, जो सांस लेने का जो रास्ता है उसमें रुकावट आ जाती है। इसलिए क्या होता है कि उसके आसपास के जो टिश्यूज होते हैं उनके अंदर वाइब्रेशन पैदा हो जाता है और उससे खर्राटे आना स्टार्ट हो जाता है। अगली बात करें तो मान लो कोई व्यक्ति ऐसा है जिसका नीचे वाला जबड़ा थोड़ा छोटा है, तो वो भी एक वजह हो सकती है। आगे हम लोग बात करें तो ऐसा कोई व्यक्ति है जिसके नाक की हड्डी टेढ़ी हो या उसके अंदर कुछ हड्डी बढ़ रही हो, तो भी उसको क्या होता है कि सांस लेने में प्रेशर लगाना पड़ता है, इसलिए भी ऐसा हो सकता है। अगली बात करें तो वजन का बढ़ना, ये भी एक कारण है। अगली बात करें तो मांसपेशियों की कमजोरी, मतलब सांस लेने वाली जो नली होती है वो सक्रिय कमजोर हो जाए। इस कारण से क्या होता है कि जो टिश्यूज होते हैं वो वाइब्रेट करना स्टार्ट कर देते हैं। अब देखिए, जो खर्राटे आते हैं उनका असर क्या पड़ता है। देखिए, उससे क्या होता है, एक तो ब्लड प्रेशर बढ़ जाएगा आपका, क्योंकि जो ऑक्सीजन का लेवल होगा बॉडी के अंदर वो धीरे धीरे डिक्रीज होगा। दूसरी बात है, जब ऑक्सीजन का लेवल कम हो रहा है मीन जो हमारा हार्ट है उसको भी प्रॉब्लम होगी, मतलब दिल को नुकसान हो सकता है। स्ट्रोक का खतरा, मतलब खर्राटे की समस्या दिमाग पर भी असर डालती है, क्योंकि वहाँ भी ऑक्सीजन का जो लेवल है वो कम हो जाएगा। अगली बात करें तो फेफड़ों पर असर होता है। भाई, नाक में यदि रुकावट है तो उस केस से क्या होगा, बाहर से जो ऑक्सीजन जा रही है उसका लेवल धीरे धीरे कम हो जाएगा और फेफड़ों को ऑक्सीजन कम मिलेगा, एयर कम मिलेगा। और जिन लोगों को खर्राटे आते हैं उनको मोटापे की आशंका भी रहती है। अब इसको आप कंट्रोल कैसे कर सकते हैं। देखिए, कंट्रोल करने के लिए आपको सबसे पहले ये देखना है कहीं ऐसा तो नहीं है कि नाक के अंदर कोई हड्डी बढ़ रही हो या मांस बढ़ रहा हो, तो उसका आपको इलाज करवाना है। मतलब ऐसी खर्राटे की कोई भी समस्या आपको आ रही है तो सबसे पहले आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए और उनका परामर्श लेना चाहिए। रात का जो खाना होता है हमेशा आपको वो हल्का खाना चाहिए। गले की आप रेगुलर एक्सरसाइज करें। कई बार देखो, प्रेगनेंसी में भी ऐसा होता है कि वजन बढ़ने या सोने की स्थिति सही नहीं होती है तो भी खर्राटे आते हैं। तो ऐसे में हमेशा आपको ये करना है कि हमेशा करवट लेकर ही सोना चाहिए। अब देखो, कई बार ऐसा होता है कि बड़ों में ये समस्या होती है खर्राटे की, लेकिन साथ में बच्चों में भी ऐसा हो सकता है। तो बच्चों में इसका जो कारण है वो क्या हो सकता है, टॉन्सिल्स बढ़े हुए हो सकते हैं बच्चे के, या बच्चे का ऐसा हो सकता है कि भाई जीभ मोटी हो,
या जुकाम या हड्डी टेढ़ी होने से, मतलब नाक के अंदर यदि हड्डी टेढ़ी है या मांस पड़ा हुआ है तो भी बच्चों के साथ ऐसा हो सकता है। तो आप किसी बढ़िया चाइल्ड स्पेशलिस्ट को बच्चे को दिखाना चाहिए आपको। अब देखिए इसके लिए आपको क्या करना है, इसके बहुत सारे इलाज हैं। सबसे पहले तो आपको टेस्ट करवाना चाहिए। डायनेमिक एमआरआई होती है, ये क्या करती है, खर्राटे की लेवल की जांच करती है। इसमें 1 से 2 मिनट का मैक्सिमम टाइमिंग लगता है और इसमें क्या होता है कि व्यक्ति को सोने के लिए कहा जाता है और जब उसके खर्राटे या वो कैसे थूक निकलता है या सोने का तरीका क्या है, इसको क्या किया जाता है, ऑब्जर्व किया जाता है और स्टडी की जाती है। ठीक है ना, तो ये आप करवा सकते हैं यदि आपको ज़्यादा प्रॉब्लम है तो। अब देखिए यदि आप खर्राटों से बहुत ज़्यादा परेशान हैं तो आप कुछ घरेलू नुस्खे भी अपना सकते हैं। वैसे तो आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए, दिखाना चाहिए, फिर भी आप घरेलू नुस्खे अपना सकते हैं। देखिए सबसे पहले हम लोग बात करते हैं दालचीनी के बारे में। देखिए खर्राटे की समस्या यदि आपको है और आप उसे निजात पाना चाहते हैं तो गुनगुने पानी में 3 चम्मच दालचीनी का पाउडर मिलाकर आप यूज करें, उससे आपको फ़ायदा मिलेगा। दूसरी बात है लहसुन का प्रयोग आप कर सकते हैं। देखिए लहसुन नासिका मार्ग में बलगम के निर्माण और श्वसन प्रणाली की सूजन को कम करता है। अगर आप साइनस के कारण भी खर्राटे लेते हैं ना तो लहसुन आपको राहत प्रदान करेगा। ठीक है ना, तो आप उसका यूज कर सकते हैं। आगे बात करते हैं देखो हल्दी के बारे में। हल्दी सब घरों में होती है और सब लोग जानते हैं ये एंटीसेप्टिक होती है और एंटीबायोटिक गुण इसके अंदर होते हैं। इसलिए आप दूध में या सब्जी में रोज़ाना हल्दी का यूज करें, उससे आपको फ़ायदा मिलेगा। अगली बात करें तो ऑलिव ऑयल। देखिए ऑलिव ऑयल बहुत ही कारगर घरेलू उपाय है। आगे दोस्तों बात करते हैं इलायची के बारे में। देखिए इलायची सर्दी जुकाम की दवा के रूप में खूब काम आती है और श्वसन तंत्र खोलने में इसका मेन काम होता है। इसलिए आप इलायची पाउडर को पानी में डाल के यूज कर सकते हैं। दोस्तों आप दूध का सेवन कर सकते हैं। देखो दूध कई बीमारियों के लिए फ़ायदेमंद होता है और ये आपको रात को सोने से पहले 1 कप दूध अवश्य पीना चाहिए। दोस्तों आगे बात करते हैं शहद के बारे में। देखिए 1 गिलास गर्म पानी में 2 चम्मच शहद मिलाकर आप सोने से पहले पिएं। दोस्तों आगे बात करते हैं स्टीम थेरेपी के बारे में। देखिए नाक बंद होने से खर्राटे की समस्या होने लग जाती है। इसका सबसे अच्छा समाधान है स्टीम थेरेपी। मतलब आप नाक को खोलने के लिए या गले के अंदर टॉन्सिल है या कोई और स्वेलिंग है तो उसको हटाने के लिए आप लोग क्या कर सकते हैं, स्टीम ले सकते हैं। दोस्तों अगली बात करें तो आपको खान पान का विशेष ध्यान रखना चाहिए। आपको भूख से कम भोजन करना चाहिए। मतलब एक साथ भोजन नहीं लेके दिन में चाहे भले ही आप 4 से 5 बार खाना खा सकते हैं, लेकिन थोड़ा थोड़ा करके। दोस्तों आपको अपनी जीवन शैली, मतलब जो लाइफ का जो आपका स्टाइल है उसको भी आपको चेंज करना चाहिए। इससे मतलब है कि आपको एक्सरसाइज करें, आप योगा भी कर सकते हैं, आप ध्यान लगा सकते हैं, है ना, ये सारी चीज़ें आप लोग कर सकते हैं। इसके अलावा आप अपना वज़न कंट्रोल रखें। बहुत ज़्यादा वज़न होने से भी खर्राटे की समस्या पैदा हो जाती है। दोस्तों आपको एक और चीज़ का विशेष ध्यान रखना है। आप सोने के लिए अलग अलग पोजीशंस ट्राई करें, एक ही पोजीशन नहीं अपनानी है। रात को देर तक नहीं जागना है, जल्दी सोना है और जल्दी खड़ा हो जाना है। नींद की गोलियां नहीं खानी है। धूम्रपान या नशीले पदार्थ का सेवन नहीं करना है। शराब को बिल्कुल छोड़ देना है। आपको व्यायाम करना है, योगासन करना है। दोस्तों यदि आपको लेक्चर अच्छा लगा हो तो इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें।